बेटा, अगर पढ़ोगे लिखोगे नहीं तो इस अंकल की तरह पूरी जिंदगी एसी कूलर ही साफ करते रहोगे। अच्छा, क्या बुराई है इस काम में? खुद का बिजनेस है और आपसे एक एसी साफ करने का कितना पैसा ले रहे हैं? 300। 30 मिनट में एक एसी साफ हो जाता है, यानी कि 30 मिनट के 300। दिन के 10 एसी साफ करता हूँ, यानी कि दिन के 3000। महीने के 90,000। वैसे तुम क्या जॉब करते हो? हाँ। कितना कमाते हो महीने का? 30,000। तब क्या बोल रहे हो बे? बेटा, लाइफ में हमेशा बिजनेस करना, बिजनेस। ये जॉब वॉब में कुछ नहीं रखा।